अब जब कोई हिंदी में गाली देता ना तो सब ऐसे ची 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 साला ये अनपढ़ गरीब वल्गर। अब कोई इंग्लिश में गाली दे दे तो वो तो चलता है, वो तो कूल है, वो तो अमीर है, उसने ये बोलने के लिए मेहनत की है, पढ़ाई की है। एग्जाम के एक दिन पहले सबके दिमाग में तीन चीजें चल रही होती हैं। मुझे सब आता, मैं पेपर तबाह कर दूंगा। दूसरा, कुछ नहीं आता, मैं आत्महत्या कर लूंगा। तीसरा, मैं यहाँ से भागकर कहीं दूर पहाड़ों में अपना मुंडन करवा के एक बुद्ध का जीवन व्यतीत कर। पैसे तो बहुत है मेरे पास, क्योंकि मैं रईस हूँ दिल से भी और वैसे भी। ओह अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। बता भी किसे रही है? सलमान भाई को। बेटी वो सामने खड़ा इंसान तुम्हारी 4 पुश्ते खरीद लेगा, दिल से भी और वैसे। तुम्हारे पिताश्री तुमसे कहते हैं बेटा अंकल के पैर छुओ। देखो यार, मुझे पैर छूने में कोई दिक्कत नहीं है ना, मैं अंकल के पैरों की तरफ बढ़ रहा हूँ। मेरी उंगलियां 1 सेंटीमीटर दूर होंगी उनके पैरों से। अचानक से मेरे दोनों हाथ पकड़ लेंगे और बोलेंगे बस बेटा नहीं नहीं पैर मत छुओ, इसकी क्या जरूरत है। मुझे उससे भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये सुनकर मैं अपने पिताश्री को देखता हूँ। बेटा पैर छुओ। नहीं नहीं बेटा पैर मत छुओ, छुओ मत छुओ, छुओ मत छुओ। अरे दोनों के दोनों क्या करवाना चाह रहे हो मुझसे? इट वुड बी अ लवली अपॉर्चुनिटी कि कैरी मिनाटी मेरे को रोस्ट करेगा, मैं तो खुश हो जाऊंगा यार। तो कैसे हैं आप लोग? भैया मेरे मुंह से निकल गई, क्या बताऊं भैया, मेरे धोखे से निकल गई आज, मैं मरी जाऊंगा बस। जुल्मी रिश्तेदारों में से कोई ना कोई पैसे जरूर देगा। आखिरकार उनके जाने का वक्त आता है। वो घर से बाहर निकलते हैं, अंकल का हाथ उनकी पीछे वाली जेब में जाता है और वो अपना 6 साल पुराना बटुआ निकालते हैं। उसमें से 500 की हरी पत्ती अपने हाथ में लेते हैं। तुम्हारे चेहरे पे हल्की सी मुस्कुराहट आती है और दिल में तो भैया बल्ले ही बल्ले। तुम्हें अपनी मेहनत का फल मिलने ही वाला होता है, अचानक तुम्हारे बाबूजी बीच में आ जाते हैं। अरे भाई साहब इसकी क्या जरूरत है? ऊपर से लेके नीचे कंडलों में बिकते हो तुम। तुम्हारी एक अकेले की कोई कीमत नहीं है। पता नहीं कौन से हुए में बैठे हैं, तभी यूनिटी दिखाने की ना जबरदस्ती जरूरत पड़ती है। साले मिठाई की दुकान पे लेके जाऊंगा, 200 में बिक जाएगा। अब रिश्तेदारों को बच्चों का टैलेंट देखने में पता नहीं क्या मजा आता है। जब भी कोई आए, चलो बेटा नाच के दिखाओ। साले कोठे पे आए हो तुम लोग जो तुम्हें नाच के दिखाओ? नहीं, लैप डांस ले लो ना 50 रुपए प्रति घंटा के हिसाब से। उन्हें बस तुम्हारा कार्टून खींचना होता है। एग्जाम खत्म होना कोई आम बात नहीं है। अरे जंग जीती गई है, बच्चे घायल हो रखे हैं, हाथ आधा नीला हो रखा है, पेन चला चला के बीच वाली उंगली पे डेंट पड़ गया है और कुछ लड़कियां ग्रुप बना के रो रही हैं यार। 15 सेकंड की 4 वीडियो बना देंगे और फिर पैसे के पीछे कौन भाग रहा है? हम। व्यूज के पीछे कौन भाग रहा है? हम। इज्जत कौन नहीं कर रहा है? हम। अरे यार इसकी शक्ल देख के ना मुझे इस पे बहुत दया आती है, लेकिन जैसे ये मुंह खोलता है इतना गुस्सा आ जाता है मुझे, मेरा मन करता है आकाश में जाके फट जाऊं। अब जब कोई हिंदी में गाली देता ना तो सब ऐसे ची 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 साला ये अनपढ़ गरीब वल्गर। अब कोई इंग्लिश में गाली दे दे तो वो तो चलता है, वो तो कूल है, वो तो अमीर है, उसने ये बोलने के लिए मेहनत की है, पढ़ाई की है। एग्जाम के एक दिन पहले सबके दिमाग में तीन चीजें चल रही होती हैं। मुझे सब आता, मैं पेपर तबाह कर दूंगा। दूसरा, कुछ नहीं आता, मैं आत्महत्या कर लूंगा। तीसरा, मैं यहाँ से भागकर कहीं दूर पहाड़ों में अपना मुंडन करवा के एक बुद्ध का जीवन व्यतीत करूँ।